हाय गाय, ये देखो घी है। बेटी का खांसी हो गया है तो खांसी में घी है। इसमें थोड़ा सा दालचीनी पाउडर। ये घरेलू ट्रिक से ना गाइस बहुत जल्दी खांसी में काम आता है। ऐसे कफ सिरप दे रही हूँ, लेकिन ये भी है ना कि तुरंत बहुत ज़्यादा भी खांसी हो गया है। ठंडा पानी नहीं दे रही हूँ, लेकिन एक्चुअली ना गरम ठंड कोल्ड हो जा रहा है उसको। ये काली मिर्च है। गर्मी का दिन है तो ज़्यादा नहीं, 4-5। बड़ी परेशानी है गाइस, क्योंकि एक ना एक डेली कुछ ना कुछ बेटी का लगा रहता है। थोड़ा सा है, 4-5 दाना काली मिर्च। अब इसको मैं गरम कर दूंगी और फिर हल्का सा 2 दाना चीनी डाल के दे दूंगी। तो एक थोड़ा सा अदरक डाल के इसको गरम करके दे दूंगी। और तब तक मेरा गला सूख रहा है तो आम पानी पी लेती हूँ। गला सूख रहा है गाइस, ये देखो आम झोरा है, पी थी इतना बच गया है तो पी लेती हूँ पूरे पूरे गिलास। कच्चे आम को बॉयल करके 4-5 सीटी लगा के बिल्कुल ठंडा होने पर उसका पल्प को स्मैश करके गुठली को हटा के नमक, काला नमक, भुना जीरा पाउडर और हल्की सी मिंट एंड 2-3 चम्मच चीनी, तो खट्टा मीठा और अच्छा लगता है। ये देखो है, थोड़ा थोड़ा है, ज़्यादा गर्म नुकसान करेगा जाड़े में ना। ऐसे भी नॉर्मल भी खाने में अच्छा लगता था। सब लोग जैसे गला भी जरा सा भी खरजुल होता था ना, गला में खराश, तो थोड़ा सा सभी लोग लेते थे इसको गर्म करके। और थोड़ा सा ठंडा होगा, हल्का गुनगुना, बेटी को दे दूंगी। तो गर्म कर देती हूँ। फिर मेरा किचन का काम 1 घंटे का है। तब फिर मैं मोबाइल को स्विच ऑफ करके चार्ज लगा दूंगी। फिर सारा पेट तो भरा भरा है, लेकिन बना के रख देती हूँ हस्बैंड जी के लिए। और सिंपल सा बस रोटी एंड करेले प्याज की भुजिया, बस सिंपल सिंपल एंड हेल्दी एंड टेस्टी खाना। बस 5-6 रोटी बना दूंगी, उसमें बच जाएगा। और करेला और प्याज की भुजिया, बस। ये देखो गरम कर रही हूँ। ओके गाइस, बड़ा वीडियो हो जाएगा। ओके, बाय बाय, गुड नाइट।